पार्टी नहीं दे सकता भाई, कंगाली छाई हुई है, समझ यार मेरी बात मान यार, मेरे को पार्टी चाहिए। यार समझने की कोशिश करना यार, कुछ नहीं समझना मैंने, पार्टी तो पार्टी। अरे यार तू समझ, नहीं पार्टी चाहिए। अरे बाप रे, मम्मी मुझे जोर की सुसु लगी है, निकाल दो बाहर। वैसे तो मैं कूद के भी निकल सकता था, पर मैं आपकी परमिशन चाहता हूँ। नहीं, वहीं पे रह। नहीं, कोई बात नहीं, यही साइड में मूत लेता हूँ। मैंने देखा है ये गैंगस्टर लोग हैं ना जो कांड करने के बाद पोस्ट डालते हैं। ये तो पागल हैं। मैं चोरी करने के बाद वीडियो डालूंगा, वीडियो। साइड इनकम भी होगी यूट्यूब से। जय माता दी। मेरे दिमाग में आजकल कोई शरारत नहीं आ रही है गाइस। एक सेकंड, कहीं मैं सुधर तो नहीं गया?